लेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, गर्दन ढीला, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, करवट घूमिए एक साइड में, ऊपर वाला पैर मोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, और आगे आ जाइए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, और पूरा से लीजिए जी। लंबा सांस छोड़िए, लंबा सांस छोड़िए, एकदम दोनों लीवर का बराबर है, बिल्कुल कंधा ठीक है, साइड में आ जाइए। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इस किनारे रहेंगे और किनारे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, क्या नाम है आपका? कहाँ से आए हैं? क्या करते हैं? ओके, क्या क्या दिक्कत है आपको? एटलस में प्रॉब्लम था और या फिर मतलब कि हाथ टूटा था, उसके बाद जब मतलब कि एक तरफा जब रख रहे थे तो एक तरफा बॉडी हो गया तो बैलेंस बिगड़ गया तो भाई। ओके, अभी कैसा लग रहा है इलाज के बाद? अभी 3 सेशन के बाद थोड़ा सही लग रहा है। ओके, क्या कहना चाहेंगे आप लोगों को हम लोग के इलाज के बारे में? ये आप अपना एक्सपीरियंस बताइए। कैरोप्रैक्ट में हम मतलब कि सुने थे बहुत पहले से। हाँ। पहले हम फिजियोथेरेपिस्ट के पास गए थे। ओके, उस टाइम मतलब उनको पता नहीं चल रहा था कि है मेन क्या, उनको लगा कि सिर्फ नस दबा तो मतलब नॉर्मल मतलब 15 सेशन किए थे वहाँ पे, कोई खास फर्क नहीं पड़ा था। तो हमको इसके बारे में पता चला तो पहले दिल्ली जाने वाले थे, पता चला कि पटना में भी है इसका, फिर हम यहाँ पे आए अभी। थैंक यू।